हे गैस, मेरे मैंने अभी नॉब देखे नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रेडमी 9 स्पॉट के बारे में। गैस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस कैसे अपने फोन में देखिए आप कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे, तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट करे यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप अपने फोन में देखिए सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप आइएगा देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है लैंग्वेज एंड इनपुट वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको देखिए फर्स्ट ऑप्शन दिया आता है जीबोर्ड वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है फ्रीक्वेंसीज वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन कीपैड ओपन दिया आता है, तो आप इसे ऑन करिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड यहाँ से देखिए आप कीबोर्ड को वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं अपने फोन में। अगर आप अपने फोन में देखिए कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस टाइप से देखिए आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो इस टाइप से देखिए आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।